सो हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल सैमसंग रिपेयर्स में। मैं मोहित। दोस्तों मेरे पास आया सैमसंग A70s। इसमें प्रॉब्लम है, इसमें चार्जिंग नहीं हो रही है। तीन भी आते हैं, तीन मैं आपको दिखाऊं। A70s है ये। इसमें चार्जिंग वार्जिंग कुछ भी नहीं हो रहा है, तो इसको हमको रिपेयर करना है। इसको कैसे रिपेयर करना है आप मेरे इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने ये फ़ोन खोल दिया है। इसका चार्जिंग बोर्ड है, ये इसका ही चार्जिंग बोर्ड है। तो इसको पहले हमको निकालना है। पहले बैटरी का जो ये कनेक्शन है उसको हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ओके, इसको सेफली निकालना है हमको। ये फिंगरप्रिंट सेंसर है इसका, यही बनाया है, दिखाया ना। ओके, ये निकल गया। निकलेगा। फ़ोन तो एकदम फ्रेश ही लग रहा है। उसमें छोटा केबल दिया है ना। कुछ वाटर लॉक का साइन वगैरह भी नहीं है इसमें, पानी वगैरह का। हाँ, एकदम फ्रेश है। 15 घंटे काम होते हैं क्या? इसका जो चार्जिंग का ये बोर्ड है, चार्जिंग बोर्ड है, ये मेरे को थोड़ा टेढ़ा लग रहा है, थोड़ा डैमेज लग रहा है। ये श्योर नहीं हूँ मैं, बट मे भी ये मेरे को थोड़ा टेढ़ा लग रहा है। तो सबसे पहले हमारा काम है, ये जो चार्जिंग बोर्ड है इसको हम चेंज करके देखते हैं। इसके बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, वैसे हो तो जानी चाहिए, अगर नहीं हुई तो फिर देखेंगे इसका नेक्स्ट प्रोसीजर क्या है। ओके, तो आप मेरे इस वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों इसका जो चार्जिंग कनेक्टर है वो पेस्टेड है। कंपनी ने ये पेस्टेड दिया है, सीसी पोर्ट। मैं आपको दिखा दूँ। साले ये देखिए, ये पेस्टेड दिया है, पूरा नीचे पेस्ट है। तो सबसे पहले हमको इस पेस्ट को रिमूव करना है। ओके, तो चलिए इस पेस्ट को रिमूव करते हैं। तो दोस्तों इसका जो ये हार्ड ग्लू है हमको रिमूव करना है। पहले टेम्परेचर रखना है हॉट रीजन का 250 खाली, ज़्यादा नहीं। इसकी कोई प्रिंट वगैरह डैमेज नहीं हो, क्योंकि एकदम फ्रेश है। काम फिनिशिंग से करना है। हाथ चलाना हल्के हल्के, कि कोई और पार्ट स्क्रैच वगैरह नहीं हो। दो 5 मिनट ज़्यादा जाएं। ओके, ये हाथ रिमूव हो गई है। अभी हमारा काम है इस पोर्ट को रिमूव करना। एयर थोड़ी बढ़ा दी है मैंने। पोर्ट को खींचना है, खुद ही ऊपर आ जाएगा ये। ओके, ये रिमूव कर दिया है। ये थोड़ा मेरे को टेढ़ा लग रहा था, तो इसीलिए पहले मैं न्यू लगाऊंगा, उसके बाद देखेंगे चार्जिंग हो रही है कि नहीं। अब ये जो प्रिंट है ये हमको साफ़ करने हैं पूरे। ये थोड़ा सा फ्लक्स लगाया इससे। ओके, अभी भी ग्लू निकल रही है, जो एक्सेस ग्लू होगी वो निकल जाएगी। वीडियो अपलोड होएगा।
ओके, अभी हमको ये निकालना है। इसके जो प्रिंट है ये चार्जिंग बोर्ड के, ये हमको साफ़ करने हैं पूरे अच्छे से। तो ये नया सीसी हम लगा रहे हैं इस पे। हल्का सा फ्लक्स लगाया, ओके। सोल्डरिंग एकदम फिनिशिंग से करनी है, एकदम फिनिशिंग से कोशिश करेंगे, अच्छा सोल्डरिंग होए। तो दोस्तों सोल्डिंग पूरे हो चुके हैं ये। ओके, ये सीसी मैं इसीलिए चेंज कर रहा हूँ, फ़ोन एकदम फ्रेश था लेकिन ये पूरा टेढ़ा था, तो इस चक्कर में मेरे को लगा सीसी ही ख़राब है। कंडीशन बहुत अच्छी थी इसकी। काम फिनिशिंग तो बहुत अच्छा है। ओके, अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। अब इसको थोड़ा सा हीट करना है क्योंकि ये सीसी पेस्टेड था, तो पेस्टेड के लिए
थोड़ा इसको रिफ्लो करना ज़रूरी है। ओके, ये हो गया। इसको हम साफ़ करते हैं। ओके, तो ये फाइनली लग गया है। एकदम बराबर सोल्डरिंग हुई है इसकी। तो चलिए इसको चेक करते हैं। तो दोस्तों ये चार्जिंग पोर्ट हमने चेंज कर दिया इसका, ये नया वाला, और ये फॉल्टी था, ये ख़राब था। तो इसको हम चेक करते हैं कि चार्जिंग हो रही है कि नहीं हो रही है। मैंने मल्टीमीटर पे वैल्यू चेक की, वैल्यू तो आ रही है। ये इसका स्ट्रिप है, सैमसंग A70s है ये। पहले इधर एम्पियर नहीं ले रहा था कुछ भी, अभी एम्पियर लेना तो चाहिए। ओके, एम्पियर ले लिया इसने। ओके, चार्जिंग भी चालू हो गई। पहले इधर एम्पियर नहीं आ रहा था। ओके, चार्जिंग डन हो गई है इसकी। चार्जिंग का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। इसका मतलब ये चार्जिंग पोर्ट ही डैमेज था, देखने में लग नहीं रहा था लेकिन फिर भी डैमेज ही था, थोड़ा टेढ़ा था ये न्यू डाला, चार्जिंग ओके हो गई इसकी। जैसा कि आपने देखा सैमसंग गैलेक्सी A70s है ये, जिसका चार्जिंग का प्रॉब्लम था, ये सॉल्व हो गया है। अब ये चार्जिंग प्रॉपर होगा। जैसा कि मैंने आपको दिखाया वीडियो में, जो पेस्टेड कनेक्टर था उसमें हमको जल्दबाजी नहीं करनी है। क्या इसमें चांस होता है कि प्रिंट डैमेज हो जाते हैं या हम कोई ज़्यादा हीट दे देता है तो प्रिंट डैमेज हो जाता है, तो हमको इतना नहीं करना है। अगर कोई पेस्टेड है तो उस पर हमको हीटिंग 250 रखनी है, ज़्यादा नहीं करनी है। थोड़ा देर लगेगी लेकिन काम अच्छा होगा। तो दोस्तों आपको मेरा काम कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियोस हमेशा लाता रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भोलेनाथ।